तो वाओ स्टिक नहीं जाएगी, कुछ काटना नहीं। तो यहाँ पे मैरिनेशन का काम खत्म हो गया। तो देखो ये भी आ जाएगा इसमें। नहीं रोशी ये बहुत ज्यादा ऊंचा है। इतना छोटा छोटा इसलिए करना पड़ा। चाय पत्ती भी आ गई है भाई। अंधेरा होने से पहले एक चीज बना लो। आवी संगी 1 या 2 पीस ही डालने होते हैं। तो आवी कर रहा है शुरुआत आग लगाने के लिए। दिखाओ क्या है पहले पैकेट। कपूर। अच्छा ओके ठीक है चलो शुरू करो। मन तारता सबला संतु पूरा संतु मनोता संतु बुद्धिनाथ सुबुद्ध्याम दे धनम दे सौभाग्यम दे। शाबाश। अरे और कपूर को आगे फेंका जाए, थोड़ा बहुत पीछे रखा है आपने। चलो चलो और कपूर डालो, और कपूर डालो, कपूर और डालो। ओम नमः शिवाय। कपूर और बढ़ाओ इसमें। वेल डन आवी, गुड जॉब। ज़्यादा कपूर मत डालो अब, आई थिंक इतने से हो जाएगा। चलो जी शुरुआत की जाए। 1 2 3 स्टार्ट। यस मन तारता सबला संतु पूरा संतु। ये ओम नमः शिवाय। देसी चाय का स्वाद। अदरक कूटे। हाँ अदरक कूटने के लिए ये रहा है। वो देना वो नीला ढक्कन वाला। ये अदरक कूटने की आवाज बहुत ही बेहतरीन। काफी अच्छे से अदरक कूटा जा रहा है। चूल्हा तो रोशी बहुत फास्ट जल गया। बहुत जल्दी। मतलब मेरे को लग रहा है कपूर वाला ना, कपूर वाला अच्छा रहा। पापा मम्मी को बोलो वो लाए। क्या? न्यूज़पेपर थोड़ा सा चाहिए होगा। जाओ खुद लेकर आओ। मम्मी सब कुछ नहीं लाएगी। मम्मी सब कुछ नहीं लाएगी। न्यूज़पेपर भी ले आना। कि आग कहीं मतलब लग तो रहा है, गर्म हो रहा है। ये देखो थोड़ा धुआं आ रहा है ना। हाँ सही है। टाइम लग रहा है। हाँ चलो जी हम कोयले वाली ड्यूटी करते हैं। इसमें कोयला लगाते हैं धीरे धीरे। मतलब सब अपने अपनी आग पकड़ लो। वो तसला पकड़ रखा है इसने, यहाँ पर मैं यहाँ शुरू कर रहा हूँ। ये हमारी चाय बन रही है। ये अंगीठी चलाना कोई बच्चों का खेल नहीं है भाई। मैं परेशान हो गया नीचे से आग दे के इसमें, और जलाना क्या है कोयला। ये देखो इनका तो बढ़िया चल रहा है और चाय भी पक रही है। थोड़ा हमारा चूल्हा लंबा हो गया, ऊंचा ज्यादा हो गया है। तो कोई बात नहीं ना, अभी चाय बना के हटा देंगे। हाँ डन है। वी आर लर्नर ना, तो सही है। अभी यही तो एक्सपेरिमेंट ही चल रहा है। एक्सपेरिमेंट मतलब लर्निंग है। आइए हमारा कोयला अभी जल्दी तैयार होने वाला है। आवी का वो देखो बोनफायर अभी तक तैयार नहीं हुआ है। आइए चल रहा है। वाह आई थिंक इनफ है इतना। क्या बात है। सही है। तो और किसी पत्ती डाल देंगे, नहीं तो और आपकी चाय तो बनने वाली है यार। और हमारी सिगड़ी भी जल गई। लेकिन रोशी मेरा एक सिगड़ी एक क्वेश्चन है। क्या? चाय उबलने लगेगी तो इसको तुरंत उतारना पड़ेगा, गैस को तो हम बंद कर देते हैं। अरे भाई वो लकड़ियां ना खींच लेना इससे चिमटे से। तो सब अच्छा। जैसे उबलने लगे ना लकड़ियां खींच लेना, वो होता है गैस कम करना। यस मेरे को भी पीनी है चाय। क्या मतलब? पत्ती और डालो। मतलब गैस कम कर रहे हो अब? हाँ ऊपर करना एक मिनट। तो कलर नहीं आया ना अभी। नहीं सही है। थोड़ा सा और करना है तो डाल लो, अगर लग रहा है तो डाल लो। फिर वापिस रखता हूँ ना, फिर एक बार और ऐसे करते हैं जैसे करते हैं। तुम पलट मत देना सारा पानी। पलटूंगा नहीं, लेकिन कम से कम उबाल आ रही है। इसका मतलब फायर देखो कितनी अच्छी पकड़ ली है, उबाल आ रही है। मेरे को क्या लगता है यहाँ पे एक बल्ब होना चाहिए इधर कहीं। ख्वाहिशें बढ़ती है, इंसान की ही बढ़ती है। हम इंसान अरे हैं। उसमें मत डाल दियो तू पूरा। बस कर चाय मतलब 4 घंटे चाय बनती रहेगी। ये तो कम हो गई। आग डालो। कपड़ा मेरे पास है, बाकी यूज कर लो। मैं स्टिक साफ कर रहा हूँ, स्टिक में लगाने के लिए तैयारी कर रहा हूँ। ठीक है कपड़ा का इसका ये रहा कपड़ा। चलो ठीक है। मैरिनेशन जो किया हुआ है ना अभी, आजा मैरिनेशन जो किया हुआ है ओके। चाय का मेरी कौन सी है? ग्लास में लाई। ओके। अरे मुझे अच्छी लगती है गरम।
चलो ये ओह माय गॉड, चीयर्स। चूल्हे की चाय। आपने वीडियो लिया कि फोटो लिया है? वीडियो। फोटो चाहिए आपको? हाँ तो फोटो लेते हैं, आ जाओ वापस आओ। लेट्स डू वन फोटोग्राफ। या तो नाइस चाय। और यहाँ गर्माहट भी लगी है इसके बाद चाय से। मतलब ये है कि चाय बनानी तो आधा घंटा पहले पानी को बॉईल करने रख दो यहाँ पे। हाँ ये तो है। एक्चुअली संगीत, जो तुम्हारा ये ब्रोकली है ना, वो मेरी स्टिक को घुमाया जा रहा है जिस तरफ उसका वजन ज्यादा है। बड़ी ब्रोकली करवा दी ना तो जैसे एकदम। कोई नहीं, ये तो लर्निंग है ना। उसमें दे दो ये लो, और एक प्लेट ये रखी हुई है। दिख नहीं रहा, थोड़ी लाइट दो ना। लाइट क्या करोगे? यही होता है पनीर ना, इसीलिए टूट के गिर रहे हैं क्योंकि पनीर की ना लाइन अलग होगी। अब इस बार देखो, पापा बोल। कुश्ती जारी है, कुश्ती जारी है। हार्ड बन गया। अच्छा मस्त। बना यार, मेहनत का पनीर, सही लग रहा है। मेहनत का पनीर टिक्का सफल हो गया। ये क्या प्याज है, अनियन? सही तुम्हारा मैरिनेशन है ना जो, वो मैजिकल है। मैंने ना अपने भी ऐड ऑन किया चीजें, नींबू का जूस थोड़ा ज्यादा डाल दिया जैसे, और थोड़ा मैंने ना वो भी डाला। तो फर्स्ट राउंड की सफलता के बाद सेकंड राउंड भी लग गया है। इस बार थोड़ा और बेटर तरीके से पका रहे हैं हम इसको। ये देखो क्या बात है, मजा आ रहा है। और सबसे अच्छी बात है कि चाय की भी सफलता हो गई। तो एक राउंड और, एक राउंड और चाय बन रही है। हिप हिप हुर्रे। पापा हाँ, हम उसको कितने के लिए लाए थे? आई डोंट रिमेम्बर बेटा, बहुत टाइम पहले लाए थे। कि मैंने आपका ना उस दिन बर्थडे था ना, मैं और अनीश चाचू गए थे। अनिका के भी गए थे। हाँ, तो मैंने आपको 100 या 200 दिए थे, तो आपने उसमें से अच्छा हाँ, इसने मुझे गिफ्ट किया था 100 रुपीज मेरे बर्थडे पे। थैंक यू आवी। वाओ, पापा अच्छा जैसे उस दिन टांगा था नवीन ने। हाँ तो टांग दो फिर जाके हुक पे। आ रहा हूँ। स्पीकर ऑन है? तो दिख नहीं रहा, लाइट लगाओ ना उसमें। दिस इज द स्पीकर। बस ऑन हो गया, यहाँ हैंग कर दो। That's it. Now you just need to pair it. बिल्कुल देसी माहौल। ये हमारी अंगीठी और ये हमारी चाय। सेकंड राउंड। हाँ यार, खोल रही है बिल्कुल ये तो। आई थिंक अब इसमें ऐड ऑन कर सकते हो जो बाकी सब चीज़ें डालनी है। और जो गर्माहट आ रही है ना वो बहुत अच्छा लग रहा है। गर्माहट उधर देखो, उधर भी आ रही है, इधर भी है। मतलब जहाँ कहीं भी बैठो, यू हैव ऑप्शंस, 3 ऑप्शंस। एक तो चूल्हे में भी गर्माहट है, इधर अंगीठी में भी है, एक इधर भी है। पूरे अच्छे से खोल रही है। दुनिया कर सकती हो। हमें तो लूट लिया। किसको? गूंजता हूँ जो दिल में तू है राम की, मैं तुम्हारे ही दिल की तो आवाज सुन सको तो सुनो धड़कनों की जुबान। आपने अपनी तो कम ली है। नहीं और डाल लो ना। नहीं, बहुत है बहुत है। इसमें से ले लो, नहीं तो और भी बहुत है। कैसी आओ अभी आपके लिए सरहदें, कैसी मजबूरियाँ, मैं यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ। राउंड 2। अब बन रही है आलू की भंडारा टाइप सब्जी, लेकिन इसमें थोड़ा सा हम लहसुन क्या डालेंगे। बात है, चटक रही है तो? है ना, तो गर्म हो गई कढ़ाई। थोड़ी कढ़ाई टेढ़ी लग रही है क्या? नहीं, सही है, परफेक्ट है। वाओ, सेटिस्फाइंग। चलिए, ओ वाओ, अमेजिंग दिख रही है। हाँ हाँ बिल्कुल। वो बात अलग है, धुआं बहुत है। भाई ये बहुत बढ़िया
अचीवमेंट है। ये हरी को देखना क्या हो गया मैडम। कुकिंग इज गोइंग ऑन। चम्मच साफ है। ये तो पूरा वो हो गया। क्या ये लोग खा नहीं रहे? इसको मैं कह रही हूँ थोड़ा सा साफ होता है। अभी धोना है वो तो। तो चाहिए था रोशी, क्योंकि ना रोशी के लिए मैं मजदूरी लगा रहा हूँ, थोड़ी देर में नीचे जाना पड़ेगा। आओ जरा वाह, उसके हिसाब से। यहाँ पे बेटे पापा बेका कर। अभी सर 2+3 पूजा भाई। सर मशरूम बारबेक्यू। तो अब हम लगाएंगे इसके अंदर। असली गाय का घी लगाएंगे अब इसके क्या ऊपर। गाय नकली भी होती है क्या? गाय वो कह रही है असली गाय का। का असली घी। गाय का असली घी। असली गाय का घी। देखो हंसी आ रही है, असली गाय का घी। नकली गाय भी आने लग गई होंगी ना। नकली गाय नहीं, लोग फेक मतलब फेक इन सेंस ऑफ कि केमिकल वगैरह डाल के बनाते हैं ना। गाय गाय नहीं। अरे यार पूरा वो लग रहा है। ये लाओ प्लेट में दो उसको। ये पूरा मिस्सी रोटी लग रही है ना। वाह। नहीं तो एकदम चूर देगा भी। हाँ, मैं कई बार आवी को ऐसे करके ये देखी। कैसे? ऐसे लग रहा है नान से बने। देखते ही बन रहा है बिल्कुल। नहीं मस्त दिख रही है सब्जी। तो कैसी बनी है? क्या रुको, इसका नाम ही यही है, क्या नाम है इसका? भंडारे वाले आलू की सब्जी। तो फिलहाल आज की पार्टी समाप्त। आई एम श्योर आपको बहुत मजा आया होगा। बाय बाय, टेक केयर। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। अभी फिर रेडी हो गया। आज तो ग्लव्स लेकर आया। अभी ये देखो, है ना नाइस। अभी फटाफट से थोड़ी सी हाईलाइट तो दे दे कि ये जो वर्ल्ड कप हुआ है फीफा का, क्या सीन था इसका। मैसी के लिए कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है, जीत गया, अच्छी बात है। रोनाल्डो ने जीता तो वही थी उम्मीद, जीत गया, बढ़िया है, अच्छी बात है। और एम्बाप्पे के लिए गोल्डन बूट। लेकिन ये पेनल्टी तक पहुंच गया। ये पूरा का पूरा उसकी टीम ना मतलब पता नहीं क्यों बढ़िया नहीं खेला उन्होंने। बट एम्बाप्पे तो बढ़िया खेलता है। एम्बाप्पे बढ़िया खेलता है, उसकी टीम बिल्कुल अच्छा नहीं खेला। ओहो, चलो कोई नहीं, ठीक है। आपकी बस का टाइम हो गया है, बाद में मिलते हैं। बाय बाय। मुझे लगता है कि फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी खाना खाते खाते, इनफैक्ट ब्रेकफास्ट करते करते मन में ख्याल आया कि हमारे पास सबके पास 3 रास्ते हैं। मतलब एक तो हो गया आपका मस्तिष्क, एक हो गया आपकी जुबान, और एक हो गया आपका कान। इन तीनों के थ्रू तो आप डेफिनेटली अपनी फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ का ख्याल रख सकते हैं। तो जल्दी से बताता हूँ कि जो मन में ख्याल आता है वो बोलना चाहता हूँ कि अगर आप दिमाग लगाएं तो जिम जाकर, प्राणायाम, योगा करके, एक्सरसाइज करके, स्ट्रेचिंग करके अपने आप को फिजिकली फिट रख सकते हैं। वहीं अगर आप बात करें क्या खाना है तो अपने मुंह के थ्रू, तो जुबान नहीं है वो अपना मुंह है, हाँ अब याद आया। तो अपने मुंह के थ्रू आप डिसाइड कर सकते हैं आपको खाना क्या है, कितना है, ताकि आपकी सेहत बनी रहे। तीसरा था कान। कान बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके मेंटल पीस के लिए, मेंटल हेल्थ के लिए। तो मैं ज़्यादातर वही करता हूँ। और फिलहाल मेरा समय हो चुका है अपनी एनर्जी को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए, क्योंकि अब हो गया है वक्त ज्ञान का। क्योंकि रोज़ एक ज्ञान सुनने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा चार्ज अप और पावर लगती है कि हाँ रिवीजन हो रहा है, और जब तक ऑफिस पहुँचूंगा तब तक मैं बिल्कुल बैटरी फुल हो चुकी होगी। तो मिलते हैं एक चार्जर बैटरी के साथ। सारा दिन बीत गया, घर वापस जा रहा हूँ, और कल की पार्टी के बाद ऐसा लग रहा है हैंगओवर हो गया है, टायर्डनेस हो गई है, तो ज़्यादा कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा। और दूसरी बात कि पिछला वीडियो पार्ट 2 में कन्वर्ट हो गया है, तो मुझे लगा कि ज़्यादा कंटेंट बना के हम अपने दिन को कन्वर्ट नहीं करेंगे नेक्स्ट डे में। तो व्लॉग की कंटिन्यूटी जिस दिन का है उसी दिन जाना चाहिए। आज के ऑफिस के दिन में एक चीज़ बड़ी मुझे अजीब लगी और रियलाइज़ हुआ कि हम
अपना काम जिसको जानते हैं उसमें बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं और बहुत अच्छे से करते हैं, लेकिन एक काम या फिर कोई ना कोई काम हर किसी की ज़िंदगी में ऐसा ज़रूर होता है जिसमें आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, वहाँ आप बड़ा बैड फील करते हो या फिर आप लो फील करते हो। तो आज मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ ऑफिस में। एक काम है जो कि मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ और आज वो काम मेरे ऊपर आ गया, तो इतना प्रेशर लग रहा था सर पे, इतना हैवीनेस हो रहा था। शायद वो भी वजह हो सकती है कि मेरे को आज ज़्यादा बोलने का मन भी नहीं कर रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो को जल्दी जल्दी समाप्त करते हैं, क्योंकि वैसे ही ये पार्ट 2 वाला वीडियो कंटिन्यू हो गया है। आई होप आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। सी यू, गुड बाय, टेक केयर।